एक और गाड़ी आ गया है मेरे दुकान पे अर्टिगा। अभी दिखाते हैं इसमें काम क्या होगा। ये पूरे गाड़ी पेंट होगा। देखिए यहाँ पे डेंट था, इसको डेंट निकाला गया है नीचे भी। और इस साइड देखिए पुट्टी भर रहे हैं। जहाँ पे देखिए वाइट कलर का पुट्टी आया है। अब भरने के बाद पता नहीं चल रहा है मैच हो जा रहा है कलर से। यहाँ पुट्टी भरेंगे, यहाँ वेल्डिंग होगा, उधर वेल्डिंग होगा, उसके बाद पुट्टी भरेंगे। दोनों साइड फुल गाड़ी पेंट होगा। प्रोसेस पूरा दिखाएंगे आपको पेंट का। जब पेंट कर देंगे, न्यू कर लेंगे चमचमाती हुई कार, इसलिए आपको दिखाएंगे। उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।